Hello everyone and welcome to Chandigarh Career Group. In this video, we will continue the topic tenses. जैसे कि आपने previous videos में देखा होगा, tenses part 1 में and tenses part 2 में, हमने present tense and past tense के uses and the syntax, formation, tense, sentence में ये tenses किस तरीके से use होते हैं, वो हम लोग cover कर चुके हैं. तो in this video, we will do future tense and the various parameters and the usage of a future tense in a sentence, कैसा रहता है, हम लोग वो करेंगे. तो let's start with the future tense. So the first type of future tense is future indefinite tense. हम लोग present indefinite tense कर चुके हैं, जो क्या बताता है present की regular activities के बारे में. Past indefinite tense की बात करें तो वो past happenings या फिर past की regular activities की बात करता है. Similarly future indefinite tense की बात करें तो जो आपके future actions हैं that are about to take place, जो अभी होने वाले हैं, उसकी reference कौन देता है, उसे कौन express करता है, future indefinite tense. So एक बार definition read कर लेते हैं. Future indefinite tense is used to express an action that is still to take place, यानी कि जो अभी होने वाला है, अभी होना बाकी है, उस action को represent करने के लिए हम use करते हैं future indefinite tense. So सबसे पहले तो अगर हम syntax की बात करें कि future indefinite tense को किस तरीके से लिखा जाता है, so सबसे पहले हमारे obviously sentence में subject होगा. Helping verbs हम future indefinite tense में use करते हैं will और shall according to the subject. Will and shall के बाद हमेशा first form of verb जो है वो use होती है and then object. This is the syntax or sentence formation for future indefinite tense. अब helping verbs की अगर बात करें तो will का use हम करते हैं with second and with third person. Will का use future indefinite tense में हम लोग करते हैं with second person you and with third person he, she, it, they or any name. हम use करते हैं इसके साथ will का. अगर मैं shall की बात करूँ तो shall को use किया जाता है in future indefinite tense with only with first person. That is with I and we. तो ये words हैं जिनके साथ हम use करते हैं will और shall का. Otherwise meaning की बात करें तो present future indefinite tense में दोनों का meaning बिल्कुल same है. अभी कुछ examples देख लें. जैसे इसी format में I shall go to meet her. Example number one. Example number two. He will go to Delhi. तो ये है simple formation of sentence in future indefinite tense. अब कुछ uses जैसे कि आप board पे देख रहे हैं हमने present indefinite tense के लिखे हैं. So the first use is with the words like soon, in a few moments, tomorrow, next week, next month, next year, etc. हम use करते हैं future indefinite tense का. यानी कि ऐसे words जो future time की reference देते हैं एक sentence में, obviously उसके साथ हम हमेशा क्या use करते हैं, future indefinite tense. जैसे कि कुछ examples अगर हम देखें, I shall write a letter soon. He will go to Mumbai next Monday. We shall call you tomorrow. तो जब ये words एक sentence में आते हैं जो future time की reference देते हैं, उनके साथ हम हमेशा future tense ही use करते हैं. That is future indefinite, जो आपके normal regular future actions की बात करता है. So the second type of future tense is future continuous tense. अब revision कर लेते हैं present continuous and past continuous tense की. तो जैसे कि हम लोगों ने present continuous tense में किया था, तो present continuous कैसे sense था, कोई action, जो भी action है वो चल रहा है. अगर हम बात करें past continuous tense की तो वो कैसे actions दिखाते थे, जो action चल रहा था. लेकिन अब बात करें future की तो future continuous tense उन actions की बात करता है जो हम बात करते हैं कि future में, in future चल रहा होगा. तो उन actions की बात करता है future continuous tense. जैसे कि आप definition में देख सकते हैं, it is used to express an action going on at some time in the future, जो कुछ time में future में चल रहा होगा, उस action को बताने के लिए हम use करते हैं future continuous tense. अगर difference याद रखना है तो present continuous tense में क्या रहता है, रहा है, past continuous में रहा था, future continuous की बात करें तो रहा होगा. तो
दिस इज द डिफरेंस बिटवीन प्रेजेंट पास्ट एंड फ्यूचर कॉन्टिन्यूस. अगर सिंटेक्स की बात करें, सेंटेंस किस तरीके से लिखा जाता है, तो सब्जेक्ट, हेल्पिंग वर्ब्स, विल और शैल. जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया था, विल, शैल या किसी भी मोडल वर्ब के बाद हम कभी भी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के अलावा कोई और फॉर्म यूज़ नहीं कर सकते, अनलेस कोई स्पेसिफिक वर्ड दिया हो जिसके बाद हम थर्ड फॉर्म लगा सकते हैं. तो कॉन्टिन्यूस टेंस में हम वर्ब की आईएनजी फॉर्म यूज़ करते हैं, दैट इज़ द फोर्थ फॉर्म ऑफ वर्ब. वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी लगाते हैं. तो विल और शैल के बाद हम आईएनजी फॉर्म नहीं लगा सकते, इसीलिए हम यहाँ पर यूज़ करते हैं बी. बी के बाद यूज़ होती है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस ing and then we'll use object of the sentence. So this is the correct sentence formation of future continuous tense. As you can see some of the examples, I shall be earning when I am 21. Shall be ving. Ram will be watching a movie in the theater now. Ram will be verb ka ing form. So this is the sentence formation of future continuous tense. जैसे कि मैंने आपको बताया कि ये उन एक्शंस की बात करता है जो फ्यूचर में होने वाले हैं. कभी कभी हम फ्यूचर एक्शंस के लिए, जो फ्यूचर्स में एक्शन होने वाले हैं या हो रहे होंगे, उसको हम प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस में भी दिखाते हैं. जैसे कि मैं एक सेंटेंस लिखूं, अगर मैं लिखूं आई शैल बी गोइंग टू मुंबई टुमोरो, एंड इसी तरीके से मैं एक और सेंटेंस लिखूं, आई एम गोइंग टू मुंबई टुमोरो. सो एज यू कैन सी, दो सेंटेंसेस हैं जहाँ पर लिखा गया आई शैल बी गोइंग टू मुंबई टुमारो एंड आई एम गोइंग टू मुंबई टुमारो. तो बहुत से स्टूडेंट्स कहेंगे कि क्योंकि यहाँ पे टुमारो लगा है, ये फ्यूचर एक्शन बता रहा है, तो यहाँ पर प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस का यूज़ नहीं हो सकता. लेकिन ये दोनों ही सेंटेंसेस सही हैं. डिफरेंस क्या है कि जो फ्यूचर कॉन्टिन्यूस टेंस है वो क्या बताता है, फ्यूचर में जो एक्शन होने वाला है, प्रॉबेबली जो एक्शन फ्यूचर में होगा. लेकिन अगर आप प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस में कभी भी कोई फ्यूचर एक्शन की बात करते हैं, तो वो आप अपना प्लान बता रहे हैं कि आप फ्यूचर में ऐसा करेंगे, और यहाँ पर फ्यूचर में जो एक्शन हो रहा होगा उसकी बात चल रही है. तो दोनों सेंटेंसेस में डिफरेंस है. प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस में जब फ्यूचर एक्शन बताया जाता है तो बेसिकली वो फ्यूचर प्लान की बात की जाती है, जो आप नियर फ्यूचर में प्लान कर रहे हैं. एंड जब फ्यूचर कॉन्टिन्यूस में बताया जाता है तो हम एक प्रिडिक्शन करते हैं कि प्रोबेबली वो एक्शन फ्यूचर में हो रहा होगा. तो दिस इज द डिफरेंस बिटवीन दिस सेंटेंस एंड दिस सेंटेंस. ये दोनों ही सेंटेंसेस करेक्ट हैं. तो द नेक्स्ट टाइप ऑफ फ्यूचर टेंस इज फ्यूचर परफेक्ट टेंस. अब फ्यूचर परफेक्ट टेंस की बात करें तो एक बार फिर से रिवीजन कर लेते हैं प्रेजेंट परफेक्ट टेंस की और पास्ट परफेक्ट टेंस की. तो प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का यूज़ हम कब करते थे? प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का हम यूज़ करते हैं कंप्लीटेड एक्शंस के लिए इन द वेरी रिसेंट पास्ट. जो जस्ट अभी हमने एक्शंस खत्म किए हैं, कंप्लीट किए हैं, उसको हम रिप्रेजेंट करते हैं हमेशा प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में. और बात करें पास्ट परफेक्ट टेंस की, तो पास्ट परफेक्ट टेंस का यूज़ हम कब करते हैं? जब हम उन एक्शंस की बात करें दैट वी हैव कंप्लीटेड इन द पास्ट, यानी कि पास्ट में जो एक्शंस हम कंप्लीट कर चुके हैं, प्रेजेंट से उनका कुछ भी लेना देना नहीं है प्रेजेंट एक्शन से, उसको हम रिप्रेजेंट करते हैं पास्ट परफेक्ट टेंस में. नाउ द फ्यूचर परफेक्ट टेंस. तो फ्यूचर परफेक्ट टेंस का गाइज हम यूज़ कब करते हैं? जब हम फ्यूचर एक्शंस की बात करते हैं एंड प्रिडिक्शन करते हैं कि फ्यूचर में ये एक्शन खत्म हो चुका होगा. समझ रहे हैं बात? यहाँ खत्म कर लिया होगा. तो प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का यूज क्या बना? खत्म हो चुका है या खत्म कर लिया है. पास्ट परफेक्ट, खत्म हो चुका था या खत्म कर लिया था. और बात करें फ्यूचर परफेक्ट की, तो खत्म हो चुका होगा या एक्शन कंप्लीट हो गया होगा या कर लिया होगा. तो उसको हम रिप्रेजेंट करते हैं फ्यूचर परफेक्ट टेंस में. एज यू कैन रीड इन द डेफिनेशन, इट इज़ यूज्ड टू इंडिकेट द कंप्लीशन ऑफ एन एक्शन एट अ सर्टेन टाइम इन द फ्यूचर. फ्यूचर में किसी टाइम पे एक एक्शन के कंप्लीट होने की रेफरेंस देता है कौन? फ्यूचर परफेक्ट टेंस. फॉर्मेट की बात करें या सिंटेक्स की बात करें फ्यूचर परफेक्ट टेंस की, सब्जेक्ट फ्यूचर है तो हेल्पिंग वर्ब्स विल शैल होंगे,
परफेक्ट टेंस में हम हमेशा यूज़ करते हैं थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब एंड विल शैल के बाद, जैसे कि मैंने बताया, हम थर्ड फॉर्म यूज़ नहीं कर सकते, हम सिर्फ फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब यूज़ कर सकते हैं, इसीलिए हम यहाँ पर यूज़ करते हैं हैव वर्ब थ्री प्लस ऑब्जेक्ट. सो दिस इज़ द सेंटेंस फॉर्मेशन ऑफ फ्यूचर परफेक्ट टेंस. जैसे कि आप लोग देख सकते हैं एग्जाम्पल्स में, बाय दिस टाइम नेक्स्ट ईयर आई शैल हैव कम्प्लीटेड माई वर्क, यानी कि नेक्स्ट ईयर इसी समय तक मैं अपना ग्रेजुएशन ख़त्म कर चुका होगा. तो यहाँ पर फ्यूचर एक्शन की रेफरेंस के लिए और किस टाइम तक वो एक्शन ख़त्म हो चुका होगा, हम इस पर्टिकुलर टेंस के साथ यूज़ करते हैं बाय को. और बाय को यूज़ करते हैं वो टाइम लिमिट बताने के लिए कि कब तक वो एक्शन आप कंप्लीट कर चुके होंगे इन फ्यूचर. एज वी कैन सी इन द सेकेंड एग्जाम्पल, नेहा विल हैव डन दिस वर्क बाय टुमारो. तो वो टाइम के लिए हम लोग यूज़ करते हैं यहाँ पर बाय का इन फ्यूचर परफेक्ट टेंस. एंड देर आर सम अदर यूजेज ऑफ फ्यूचर परफेक्ट टेंस. सो वी हैव वन मोर यूज ऑफ फ्यूचर परफेक्ट टेंस. एज यू कैन सी रिटन ऑन द बोर्ड, दिस टेंस इज यूज वेन आउट ऑफ टू एक्शंस इट इज नेसेसरी टू एम्फसाइज दैट द प्रिसीडिंग एक्शन विल बी कम्प्लीटली फिनिश्ड बिफोर द सक्सीडिंग एक्शन स्टार्ट इन फ्यूचर. यानी कि हम दो एक्शंस के लिए फ्यूचर परफेक्ट टेंस को तब यूज़ करते हैं जब हमें ये बताना हो कि जो प्रिसीडिंग एक्शन है, यानी कि जो पहले वाला एक्शन है, वो कम्प्लीटली ख़त्म हो चुका है नेक्स्ट एक्शन के होने से पहले. इसीलिए हम यूज़ करते हैं फ्यूचर परफेक्ट टेंस को. और इस सेंटेंस फॉर्मेट को लिखा कैसे जाता है, द प्रिसीडिंग एक्शन इज डिनोटेड बाय फ्यूचर परफेक्ट टेंस. ऑब्वियसली जो प्रिसीडिंग एक्शन है जिसे ख़त्म होना है दूसरे एक्शन के होने से पहले, वो किस में रिप्रेजेंट किया जाएगा, फ्यूचर परफेक्ट टेंस में. एंड द सक्सीडिंग एक्शन विच इज़ टू बी टेक प्लेस, जो अभी प्लेस होगा, जो अभी एक्शन होगा, उसे रिप्रेजेंट किया जाता है प्रेजेंट इनडेफिनेट टेंस में. एज यू कैन सी सम ऑफ द एग्जाम्पल्स, द ट्रेन विल हैव लेफ्ट बिफोर आई रीच द स्टेशन. यानी कि मेरे स्टेशन पहुंचने से पहले ही ट्रेन जा चुकी होगी, इन फ्यूचर हम बात कर रहे हैं. इसी तरह का टेंस हमने किया था पास्ट परफेक्ट एंड पास्ट इंडेफिनेट के बीच में, इसी तरह का रिलेशन अभी जो रिलेशन हम लोग कर रहे हैं वो है फ्यूचर इंडेफिनेट एंड फ्यूचर परफेक्ट के बीच में. द सेकेंड एग्जाम्पल, द मैकेनिक विल हैव रिपेयर्ड द कार बिफोर इट स्ट्राइक्स फोर. तो जैसे कि आप देख सकते हैं प्रिसीडिंग एक्शन का फॉर्मेट क्या है, फ्यूचर परफेक्ट टेंस, एंड जो सक्सीडिंग एक्शन है उसे हम लिखते हैं फ्यूचर इंडेफिनेट में. यहाँ मैंने प्रेजेंट इंडेफिनेट लिखा है, दिस इज फ्यूचर इंडेफिनेट टेंस, एंड वी हैव फ्यूचर परफेक्ट टेंस. सिमिलरली दिस इज इन फ्यूचर परफेक्ट टेंस एंड दिस पार्ट इज इन फ्यूचर इंडेफिनेट टेंस. सो स्टूडेंट्स, दिस इज ऑल अबाउट टेंसेज, द प्रेजेंट टेंस, द पास्ट टेंस एंड द फ्यूचर टेंस एंड द वेरियस यूजेज ऑफ द टेंसेज. आई होप यू लाइक दिस वीडियो, आपको ये वीडियो पसंद आया होगा. एंड अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोज़ को शेयर कीजिए एंड लाइक करना मत भूलिए. थैंक यू.